हापुड़ में आवारा कुत्तों का आतंक लगातार देखने को मिल रहा है। ताजा मामला हापुड़ नगरपालिका क्षेत्र के आवास विकास का है, जहां करीब आधा दर्जन आवारा कुत्तों ने मार्केट जा रही एक महिला पर हमला कर दिया, जिससे महिला सड़क पर गिर गई और फिर आवारा कुत्तों ने महिला पर बुरी तरह हमला कर दिया और सड़क पर गिरी महिला को काट लिया। वहीं जब इस मामले में नगर पालिका अधिकारी जे.के. आनंद से बात की गई तो वो खुद मीडिया के सामने अपना दुख बयान करते हुए नजर आए। नगर पालिका ईओ जे.के. आनंद का कहना है कि आवारा कुत्तों के लिए पीलीभीत से एक टीम मंगवाई गई थी, जिन्होंने लगभग 600 कुत्तों का ऑपरेशन किया था। इस समय वर्तमान में 4 बार टेंडर निकाल चुका हूँ। मैं खुद इस सबको लेकर बहुत परेशान हूँ, क्योंकि बहुत शिकायतें आ रही हैं। मैं प्रयास कर रहा हूँ कि कोई टेंडर आकर ले ले तो मैं तुरंत इस पर कार्रवाई करूंगा। वहीं महिला पर आवारा कुत्तों द्वारा किए गए हमले में अधिकारी जे.के. आनंद का कहना है, मुझे पता है इस मामले में फोन आया था कि कुत्तों ने महिला पर हमला किया है। कुत्तों के लिए शुरू में जो हमने पीलीभीत से एक टीम बनाई थी, तो उन्होंने लगभग 500-600 कुत्तों का ऑपरेशन किया था। इसमें वर्तमान में 4 बार टेंडर निकाल चुका हूँ। मैं खुद परेशान हूँ, क्योंकि बहुत शिकायतें इस पर आ रही हैं। मैं प्रयास कर रहा हूँ कोई टेंडर आके ले ले। सर हो जाता है तो मैं तुरंत इसको करूँगा। मैं आवारा कुत्ते महिला पर हमला कर रहे हैं। हाँ, मुझे पता है, मुझे फ़ोन भी आया था कि महिला पर हमला किया है, कई जगह घायल भी कर दिया है। तो मैं कोशिश ये कर रहा हूँ कि जितना जल्दी हो सके टेंडर करा करके। टेंडर तो मैंने 4 बार किया, टेंडर में कोई आया नहीं। मैं कोशिश करता हूँ जो पीलीभीत का था उसी से बात कर लूँ। अगर वो आता है तो मैं तुरंत कार्रवाई करूँगा।